हड़कंप मच गया जब इन मछुआरों को समुद्र में मिली इंसानों के बच्चे खाने वाली इतनी बड़ी मछली। तो ये घटना है भारत की, जहाँ पर जब कुछ मछुआरे समुद्र में मछलियाँ पकड़ने जाते हैं तभी अचानक उनके कांटे में एक अजीब सी दिखने वाली बहुत ही बड़ी मछली फंसती है, जिसके पेट के अंदर से किसी बच्चे के जैसी रोने की आवाजें आ रही थी। लेकिन जब उस मछुआरे ने उस मछली के पेट को काट कर देखा तो उसके पेट के अंदर से कुछ ऐसा निकला जिसे देखकर वो मछुआरा वहीं का वहीं बेहोश हो गया। लेकिन उससे पहले अगर आप भी भगवान श्री राम के सच्चे भक्त हो तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में जय श्री राम लिखना तो भूलना ही मत। तो अंत में उस मछली के पेट से बहुत सारे अंडे निकलते